ज्योति बता तो क्या चैलेंजिंग है? आज हम आलू पांडे के मुंह अंदर नाक के अंदर लाल मिर्ची डालेंगे, लाल मिर्च। मारेंगे ना कि यहीं पे टक जाएगी, कभी भी आ जाए तो मेरे पे आ जाती है। लाल मिर्च डालेंगे, चिली पाउडर डालेंगे। तो हम स्नीजिंग चैलेंज करने वाले हैं। ये होता है कि मतलब कि जो ये है ना रेड चिल्ली है, कौन सी चिल्ली? रेड चिल्ली। हाँ ठीक है, ये मतलब कुछ भी अपने मन में मतलब कुछ भी कर लेती है। तो इसके अपने नाक की तरफ ऐसे करना है क्योंकि छींक आने तक। कब तक तू रोक सकते अपने छींक को अपने अंदर, समझ में आया? तो वही आज चैलेंज है, तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए पूरा वीडियो। आज तू करेगी कि A नहीं? few moments later. नहीं, मेरे साथ नहीं बता। यस खुद करेंगे, क्यों नहीं नहीं, करेंगे? कभी भी तू बदल जाती है स्वीट क्रीम। मुझे इतना ये मत करो, ठीक है? ठीक है, तो हम और ये करने वाले हैं ये चैलेंज। तो चलिए शुरू करते हैं। तू पहले करेगी कि हम करेंगे? पहले तो आपकी करिए, आपके बाद ही हम ट्राई करेंगे। हरामी हो। मेरे मुंह में खा ले, मुंह में खा ले तो छींक निकाल दे। ठीक है बैठ, ये उसी के लिए है, उसी के लिए है। ज्यादा चिल्लाया मत कर। अरे कहना क्या चाहते हो? आज तो कहाँ से भगाए किसी को पता नहीं चलेगा। मिर्ची लगी तेरे में तो मूड़ी करवा दूंगी, उसी में चला जाएगा। आप तो देख लीजिए मुझे क्या करेगी। बहन एक बार नाक में खाना अनु बहन ज्योति सबसे गुस्सा मत एक बार नाक में जो काटना है गाड़ी जो ऐसे नाक में खोए खाली हर कोई तो इंटरेस्टिंग ही गया तेरे को खिलाते हैं। है ये क्यों अपने में सांस ले रही है? हम तो कर रहे हैं टास्क करने से पहले कर कंप्लीट कर। हम भी देखना चाहते हैं, हम भी अपने पास में तू टाइम दे ले कितने देर तक मैं रुक। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। क्या देना इसके ज्यादा करा तूने ना, चल हट। ज्यादा करने की मेरे यूट्यूब की ये मत कर। जो तू क्या है? ये बहन है कि दुश्मन है? तेरे नहीं करूंगी, तेरे कपड़े में ही पोछूंगी। तो भी भगाएगा मेरा पक्का। तू तो ठिकाई है, देख तेरे को मैं कैसे कर रही हूँ। रे इसका क्या बोले एडुकेट करा क्या मुझकी बस उसकी मेरी बहन नहीं है, दुश्मन है साली। ये कौन सा छिकली का रिश्ते ऐसे ही नहीं करता है, ऐसे को छिकता है। चलो तू ट्राई करके बता दे हम बता देंगे ना कर दे। चल फोकस किया है, अगर नहीं करा ना तुम्हें भाई मजा आया। और मैं इसको इतना मार पड़नी चाहिए क्योंकि पागल जैसे करती है। तू टास्क मारी है रे, तू टास्क की तरह नहीं लेती, मारने पे तू भी गति करते हो। एक बिच्छी का निकाल कर दिखा देना तो मैं समझ जाऊंगी तू आज जीत गई। देखो आज होने वाला मेरे ऊपर क्यों कर रही है?
कागज होती है। चैलेंजिंग क्या तो ये होता छींक निकालना है तुझे, ये नहीं कि तुझे ये जानबूझ के जल्दी तू उसमें से आया है। हाँ हो गया, तेरा हो गया, आज खत्म तू। अरे ये मेरा पढ़ा तो दिया ना। तो ज्योति दीदी का छींक आ रहा है कि नहीं देख लो आप लोग। और ये लग रहा है कि इसमें लग रहा है कि तू नाटक कर रही, क्या कर रही है इसमें ले उसको क्या आए हो इसको लेकर दिखाना, लेकर दिखाना। सो डिस्कस्टिंग ये कर रही है जो कर रही है। अच्छा देख एक मिनट रुक, इसको ऐसे करते हैं। पागल है तू, चिल्ली पाउडर है पागल। ऐसे कर, ऐसे टीका लगा, भगाने लगेगा रे, लेकिन जलन हो जाएगा। क्या बात कर रही है तू? ओ मम्मी यार तू पागल हो गई रे। ये देखो चैलेंजिंग क्या करना था और ये टीका का मारने लगी तो क्या होगा? अभी देखो बहुत ही जलन फील होगा इसको, पक्का होगा। तो ये आप लोग को चैलेंजिंग वीडियो कैसा लगा तो आई होप अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय टाटा। क्या करा तुमने? कुछ नहीं, हम